हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज के इस ब्लॉग में हम तालाब तीनों के एरिया में रिपेयरिंग करने आए थे। तो आज हमने इस जगह पे ये हमने शावर पैनल उतार के, तो इसकी जगह हमने ये बैंड मिक्सचर लगाया हुआ है। तो ये शावर पैनल उतार के हमने ये बैंड मिक्सचर लगाया हुआ है। तो इसका कारण हमारा ये था उतारने के लिए कि जो शावर पैनल हमारा था, ये हमारा शावर पैनल, ये हमारे इसकी जो बॉडी शावर वगैरह है सब ब्लॉक हो गए थे। तो इसको हमने चेंज कर दिया, इसकी जगह हमने एक बैंड मिक्सचर लगाया हुआ है। तो अब हमारा बैंड मिक्सचर आपने पूरा इसको इंस्टॉलमेंट कर दिया। इसका हमने अंडरग्राउंड पाइप नहीं पड़ा हुआ, तो हमने ओपन रोड लगा दिया। तो एक और हैंड जेट लगा दिया। तो साइड में एक ताजे पानी का हमारा टैप भी लगा हुआ है। आइए अब इसको चेक करके दिखाते हैं। ये आ गया हमारा सीलिंग शावर, रेन वाटर पानी आ रहा है इसका। तो उसके बाद ये हमारा हैंड शावर का आ गया। ये आ गया हमारा हैंड शावर टेलीफोन। ये आ गया हमारा स्पाउट।